हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय ब्लॉग चैनल। तो जैसा कि फ्रेंड्स अभी हम आ चुके हैं बनारस और ये है बनारस का BLW। तो अभी हम जा रहे हैं बनारस का रेल इंजन जहां कारखाना है वहां पे चल रहे हैं। थोड़ा घूमते हैं, एंजॉय करते हैं, फिर उसके बाद घर पे लिए जाएंगे। तो चलते हैं, देखते हैं अंदर क्या क्या है। हमने ले लिया अपने लिए संतरा। ये है संतरा और खाते खाते अभी इतना ही बचा है। और घूम भी रहे हैं, देख रहे हैं अंदर क्या क्या है। सुना है इसके अंदर रेल का कारखाना है, इंजन वगैरह बनते हैं। अभी तो हमें कुछ नहीं दिखा, आगे देखते हैं क्या क्या दिखता है। अगर दिखेगा तो आपको भी दिखाएंगे। बने रहिए कंटिन्यू ब्लॉग पे। और जिसको जिसको संतरा खाना है कमेंट करिएगा, संतरा आपके घर भिजवा दिया जाएगा। फ्रेंड्स यही है रेल का इंजन और इसके अंदर रेल कारखाना है, इंजन वगैरह बनते भी हैं।
तो अभी तक तो हमें यही एक रेल इंजन दिखा हुआ है जो कि काफ़ी प्यारा लग रहा है। आप लोग कमेंट में बताइएगा आप लोगों को कैसा लगा ये रेल इंजन। यह है बनारस का रेल इंजन कारखाना। काफ़ी अच्छी साफ़ सफाई भी है, काफ़ी अच्छा वातावरण है यहाँ पे और खूब अच्छे पेड़ पौधे भी हैं। काफ़ी एंजॉय करने को मिल रहा है यहाँ पे। और ये हमारे साथ में रविंदर, ये तो संतरा खाने में लगा हुआ है। फ्रेंड्स हम घूमते घूमते थक गए हैं। अभी हम यहाँ पे खा रहे हैं छोला और समोसा। तो अभी अंकल जी हैं दुकान पे बना रहे हैं, अभी बना के फिर खाएंगे यहाँ पे, उसके बाद फिर घर को जाएंगे। तो फाइनली ये हमने छोला समोसा ले लिया, अब इसको खाएंगे और थोड़ा बहुत और इंजॉय करेंगे, फिर घर को निकलेंगे। हमने ऑलरेडी यहाँ पर नाश्ता कर लिया, थोड़ा पेट भर गया और अब थोड़ा चलने में शक्ति और बढ़ गई है। तो अभी और घूमते हैं, देखते हैं और अंदर क्या क्या है। बने रहिए आप लोग कंटिन्यू ब्लॉग पे, और ब्लॉग पे नए हैं तो फटाफट सब्सक्राइब जरूर करिए। फाइनली गाइस, आप जो एरिया देख रहे हैं वो क्रीड़ा क्षेत्र है। वहाँ पे खेलने कूदने का मैदान है और काफ़ी बहुत बड़ा ग्राउंड है वो, और अभी तो वो बंद है। बाकी बहुत अच्छा साफ़ सफाई भी है, बहुत बड़ा ग्राउंड है वहाँ पे खेलने कूदने का। गाइस, आप जो एरिया देख रहे हैं तो वही है रेलवे कारखाना। वहीं पे रेलवे कारखाना, वहीं पे इंजन वगैरह बनते हैं। तो ये हम बाहर का सीन आपको दिखा रहे हैं क्योंकि अंदर जा नहीं सकते। यही है बनारस का रेल इंजन का कारखाना, यही है उसका मेन ऑफिस और अंदर रेल कारखाना है, अंदर ही सब कुछ बनता है। तो फाइनली गाइस, अभी आप लोगों ने BMW, बनारस का BMW का नज़ारा देखा, जो कि बड़ा फेमस एरिया है बनारस का। तो हमने भी देखा, काफ़ी मुझे अच्छा लगा। और वहाँ पे रेल कारखाना भी था, एक दो इंजन भी थे, हमने आपको दिखाया भी। आप लोग कमेंट में बताइएगा कि आपको बनारस का BMW का नज़ारा कैसा लगा। तो चलिए फ्रेंड, इसी के साथ हम अपने वीडियो को एंड करते हैं। अगर आप हमारे वीडियो पे पहली बार हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करें, और लाइक के साथ में चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। सब्सक्राइब के साथ में बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दें ताकि नई नई वीडियो के अपडेट आपको मिलते। इसी के साथ हम अपने वीडियो को एंड करते हैं। तब तक के लिए जय हिंद फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, किसी नए टॉपिक के साथ।